हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अश्विन तिवारी आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे कि अगर आपके बच्चे को खांसी, कोल्ड, कफ ये सब हो रहा है तो बच्चे को बचाने के लिए क्या करें और क्या न करें। नवजात शिशु बच्चे को देखभाल करना जितनी ही प्यारी चीज़ है उतना ही खतरनाक चीज़ भी है, थोड़ा सा डेंजरस भी है ना। क्योंकि जैसे ही थोड़ी सी ठंडी हवा चलती नहीं कि आपके बच्चे को तुरंत खांसी, जुकाम, बुखार लगना शुरू हो जाता है। ठीक, तो इन सब चीज़ों से बचाने के लिए हम अपने बच्चे को देख रेख करना पड़ता है, बार बार देख रेख करना पड़ता है। तो क्या करें वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। ठीक, क्या करें? तो बच्चे को गर्म कपड़े पहनाएं। मेडिकल साइंस में एक टर्मिनोलॉजी आती है 1 लेयर प्लस का। जितने कपड़े पहनने से हमें आपको ठंडी नहीं लग रही है उससे 1 लेयर प्लस 1 लेयर एक्स्ट्रा या एक कपड़ा एक्स्ट्रा बच्चे को पहना है। ठीक, और ध्यान रखें कि ज़्यादा गर्मी भी ना लगे। ऐसा ना हो कि आपका बच्चा गर्मी से रो रहा है और आप समझ ही नहीं पा रहे। ठीक, तो इस बात का ध्यान रखना है हमेशा। कपड़ा जो आप पहनाएं वो स्मूथ हो और कॉटन स्मूथ हो, वूलन हो, सिल्क का हो, जिससे बच्चे को चुभे ना और परेशान ना हो। ठीक, और स्किन, बच्चे की स्किन ब्रीथ कर सके, प्रॉपर स्किन मेंटेन रहे। ऐसा ना हो कि आप कोई बहुत हार्ड कपड़ा पहना रहे हैं जिससे बच्चे की स्किन में बहुत सारी दिक्कतें होनी शुरू हो जा रही हैं। ठीक है, तो इस बात का ज़रा सा ध्यान रखना है। कमरे के टेम्परेचर की बात करें तो आप अपने बच्चे को जहाँ रख रहे हैं वहाँ पे कमरे का टेम्परेचर मेंटेन रखें। और कमरे का टेम्परेचर रखना कितना है, 26 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तक सेंटीग्रेड तक रखना है। ठीक, और ध्यान रखना है कि बच्चे को आपको डायरेक्ट एसी और कूलर के कांटेक्ट में ना आए। कोशिश करें एसी और कूलर के हवा से बच्चे को बचा के रखें, जिससे आपके बच्चे को बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है। फिर बात आती है माँ के दूध का। माँ का दूध जो होता है ये इम्यूनिटी शील्ड की तरह काम करता है बच्चे के लिए, जिससे बच्चे का कई सारे प्रॉब्लम से सुरक्षा किया जा सकता है, जिसमें स्पेशली एंटीबॉडी बनाता है। वो कफ, कोल्ड, इन्फेक्शन से बच्चे को प्रिवेंट करता है, नेचुरली प्रिवेंट करता है। तो दूसरा बात है कि सुबह की हल्की धूप। बच्चे को आप सुबह 10 मिनट की हल्की धूप जरूर दें, जिससे कि आपके बच्चे को बहुत इफेक्ट मिलेगा, विटामिन डी मिलेगी और बच्चा आपको वार्म अप रहेगा। ठीक, नेक्स्ट है स्किन टू स्किन। जब बच्चे को माँ गोदी में लेती है तो माँ की गर्मी से, बॉडी के हीट से बच्चा हीट रहता है, तो स्किन टू स्किन से उसे वार्म अप मिलता रहता है। ठीक, अब बात आती है क्या न करें। तो क्या न करें में बच्चे को बार बार पानी के कांटेक्ट में न लाएं। वो वोमिटिंग कर रहा है या कुछ और इशू हो रहा है तो उससे बच्चे को बचाएं। ठीक, और वो कोशिश करें वार्म कर लें, मतलब वाप करें, वैप्स करें, पोछें, धुले नहीं बार बार। ठीक, हफ्ते में 2 या 3 बार नहलाएं, वो भी गुनगुने पानी से। ठीक, ठंडे पानी से न नहलाएं। ठंडी चीज़ों से बचाएं। अगर आप उसे कोई तेल या ऑयल मसाज कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि वो ऑयल मसाज इन्वायरमेंट के टेम्परेचर कितना ठंडा ना हो, उसे हल्का सा गुनगुना रखें और गर्म तेल से ही उसे मालिश करें। ठीक, अगला है भीड़ भाड़ वाली जगह में बच्चों को लेके ना जाएं। जहाँ भीड़ भाड़ हो वहाँ बच्चों को ना लेके जाएं, क्योंकि ये जो कंडीशन है इसमें कई सारे लोग अफेक्टेड होते हैं, उन्हें खांसी, कोल्ड, कफ ये सब होता है और बच्चे की इम्यूनिटी जो होती है थोड़ा सा कमज़ोर होती है। तो एडल्ट के इम्यूनिटी से बच्चे बहुत जल्दी इफेक्टेड हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। ठीक, और अगर घर में किसी को भी आपके खांसी जुकाम हुआ है तो कोशिश करें वो बच्चे से दूर रहे और बच्चे को अवॉइड करें इस चीज़ से। तो इतनी सारी बातों को क्या करें क्या ना करें हमने आपको समझाया। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो, मैटर सही लगे हों, आपके काम की बातें हो, तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। ठीक, चैनल को सब्सक्राइब करिए और उन मदर तक शेयर करिए वीडियो को जिनको इसकी ज़रूरत है। धन्यवाद।